हेलो दोस्तों, नमस्कार। आपके सामने जो आप ये प्रोडक्ट देख रहे हैं, सिरप है, ये सिप्ला का है, जो कि कफ डी के नाम से है। दोस्तों, इसे हमें कैसा यूज करना चाहिए और कब इसका यूज नहीं करना चाहिए, इसके बारे में जानेंगे। और इसका यूज करने से हमें क्या क्या फ़ायदा मिलने वाला है, तो हम इसका पूरा विस्तार से जानेंगे। दोस्तों, इससे पहले कि अगर आप हमारे इस चैनल में नए हैं और अभी तक आपने हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है, तो प्लीज़ दोस्तों नीचे दिए गए लाल बटन को दबाकर हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। उसके बाद बेल आइकन में जाकर ऑल सेलेक्ट करके दबा दीजिए, जिससे कि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय के अनुसार मिलता रहे। दोस्तों, ये कफ डी जो कि एक असरदार सिरप है। अगर आपको खांसी में दिक्कत हो रही है, जैसे कि सूखी खांसी हो या गीली खांसी हो, जो कि आपको रह रह के दिक्कत होती है, तो उसमें आप इसका यूज कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपके सीने में भी दिक्कत हो रही है या फिर सीने में किसी तरह का कोई सांस लेने में दिक्कत हो रही हो, जो कि कफ बाहर ना आ रहा हो, नहीं निकल रहा है, तो भी आप इसका यूज करते हैं तो आपके सीने की जो दिक्कत है वो धीरे धीरे ख़त्म होने लगेगा। तो आप सीने की दिक्कत में या फिर जो कफ के कारण जो दिक्कत होती है, उन्हीं के लिए ये यूजफुल प्रोडक्ट है, जो कि इसका यूज किया जा सकता है। दोस्तों, ये किसी भी मेडिकल में आपको आसानी से मिल जाएगा, जो कि ये सिप्ला का प्रोडक्ट है। आप किसी भी मेडिकल स्टोर पे आसानी से इसका यूज के लिए ले सकते हैं। किसी भी मेडिकल स्टोर में आपको मिल जाएगा। दोस्तों, अगर आप भी खांसी में ज़्यादा दिक्कत हो रहा है, आपको भी खांस खांस कर परेशान हो जा रहे हैं, तो आप इस प्रोडक्ट का यूज कर सकते हैं, क्योंकि ये 100 ml का प्रोडक्ट है, जो कि 74 रुपीज़ का है। हर किसी मेडिकल में आपको आसानी से मिल जाएगा। दोस्तों, इसका यूज करने से थोड़ा सा परहेज ये रखना पड़ेगा कि आपको मसालेदार का सेवन नहीं करना है, जैसे कि गरम मसाला हो गया और ख़ासकर मीट मछली हो गया, या फिर किसी तरह का मिठाई का सेवन नहीं करना है जब तक आप इस दवाई का लेते हैं। अगर आप ऐसा करते हैं तो इस प्रोडक्ट का जो कि असर है वो 4 गुना तेज़ी से इसका काम वर्क करने लगता है। और साथ ही साथ दोस्तों, ये 5 ml लेना है बड़ों के लिए, मात्र 5 ml। और इसको लेने के बाद थोड़ा सा आप गुनगुना पानी पी सकते हैं, जिससे कि इसका जो वर्क है आसानी से बढ़िया से तरह से हो सके, जो कि ये बढ़िया काम कर सकते हैं। दोस्तों, ऐसा आप करते हैं तो इसका जो प्रोडक्ट का जो असर ज़्यादा दिखने को मिलेगा। आपको खाना खाने के बाद 5 ml सुबह शाम 2 टाइम लेना है, जिससे कि आपकी खांसी में सुधार होने लगेगा। दोस्तों, आपको अगर ये जानकारी अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे लाइक और ज़रूर शेयर कीजिएगा। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।